अंगड़ाइयाँ अंगड़ाइयाँ में लेती हूँ जोर जोर से। कैसी लाई जात बता दो डोली कैसी लाई जात इनसे पूछो ऐसी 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 लाई जात के अंगड़ाइयाँ लेती हूँ जब जोर जोर सुबह से तुम्हारा शरीर टूटत किया बात हाँ सही होना चाहिए, सही है। इतने से आगे नहीं हम बना हाँ हम सीखते हैं क्या है हमसे लोहा रहा है कि इनसे। हाँ देखो हम कैसे ले सकते तालियां बजाओ हल्ला लगाए। तुम ले लो हम नहीं ले सकते मैंने ये कहीं पे नहीं लाई हम दल्ली तलाक हो जाए फिर जल्दी ले दो नहीं वो मेंटेनेंस गड़बड़ा रहा। नहीं हमने तो ऐसा बता था कि अंगड़ाइयाँ लेती हूँ मैं जब जोर जोर से। अंगड़ाइयाँ लेती हूँ मैं जब जोर जोर से। हुआ की आवाज आती है जोर से। मैं तो चलूं इस कदर मच जाए रे कदर होश वाले भी मनोज मेरे फोटो को मेरे फोटो को सीने से यार ऐसे ही चिपक जाओ फोटो फोटो तो गई काम से चिपका ले सैया प्रेमिकल से मेरे फोटो को सीने से यार चिपका ले सैया प्रेमिकल से हाँ प्रेमिकल से सैया प्रेमिकल से। चलाओ ना नैनो से बान रे तुम चलाओ ना नैनो से बान रे जान ले लो ना जान रे चलाओ ना नैनो से बान रे जान ले लो ना जान रे डोली हो गई है बहुत से तान रे मैं तो जानत तो मैं जानत तो के मारो एक दूसरे में कोई जीत रहा हो अकेली तुम लड़ो हम देखो डोली हो गई है बहुत से तान रे लड़ो हाँ, डोली हो गई है कछु अब काय बहुत से तान रे लायकी की के प्राण डोली हो गई है बहुत से तान रे लायकी की के प्राण रे लेकिन सुनो काय सुनो कि जा जा के कहाँ मिन्नत फरियाद करोगे जा जा के कहाँ मिन्नत फरियाद करोगे लो हमने तुम्हें दिल दिया क्या याद करोगे क्या याद करोगे क्या याद करोगे जा जा के कहाँ मिन्नत फरियाद करोगे लो हमने तुम्हें दिल दिया क्या याद करोगे क्या याद करोगे क्या याद करोगे। लेकिन जब समुदीर रसीले बोल बोल के और सुरीले बोल बोल के हर जे समदी मजा ले गए रसीले बोल बोल के मजा ले गए रसीले बोल बोल के जय हो ऐसा काम नहीं चले यार मतलब हम ही करत रहे अकेले और रसीले बोल बोल के सुरीले बोल बोल के ए रसीले बोल बोल के सुरीले बोल बोल के अरे कान्हा रस ले गाओ रसीले बोल
इच्छा है कि सरपंच साहब हमें रणवीर समधी को उठवाओ, नहीं हम बैठ जाए, ध्यान रखो, समधी को उठवाओ, नहीं हम बैठ रहे। हाँ, जब समधी मोरी बगियन आयो, जब समधी मोरी बगियन आयो, समधी समदिन हो जाओ ठाड़ी, दो में से एक तो हो जाओ ठाड़ी, आए के मैं भी ठाड़ो तुम भी ठाड़ी, फिर हो जान दो आड़ी बाड़ी। हाँ। जब मोरो समधी आरो बगियन आयो, बगियन आयो, बगियन आयो, बगियन आयो, बगियन आयो। डोली देखो, अबे हाल मेरे कहने से तो अध्यक्ष साहब भी खड़े हो जाते हैं। हाँ, क्या बात है, देखिए तालियां बजाओ हमें। हाँ। ये देखो हमारे अध्यक्ष साहब को प्यार है, हमारे राम कृपाल जी यादव इंदौर, तालियां बजाओ। कम से कम 6 साल हो गई हमें जुड़े जुड़े, और बड़ी प्रीत निभाई है आपने, क्या बात है। जब रसिया मोरो, अरे जब रसिया मोरो, देखो अब आ रहा है भैया 500 रुपया, 500। ऐसे है सरपंच साहब, बीरेन सिंह समझे जी फ्री फंड में बनी रहे। सरपंच साहब और खेड़ा, वैसे सरपंच को तो 500 ही देना चाहिए। फिर तालियां बजाओ भाई, तो हाँ कोई दिक्कत नहीं है भाई साहब। नहीं बे दिल से ही कह रहे, कितने बोल रहे हैं, रुको कितने बोल रहे हैं। तुम तो 500 बोल दो, हमने कह दी। तुम तो ये कई देर में तो हमारे समदने के लिए चुने दे दी करो, बहुत देर में तो तुम आए हो भाई साहब। भाई साहब के जब रसिया मोरी बगियन आयो, जब रसिया मोरे बगियन आओ, बगियन आओ, हाँ बगियन आओ, बगियन आओ, हाँ बगियन आओ। हमारे सरपंच साहब और 2 ही सरपंच हम निवेदन कर रहे हैं, और पूरी जनता भी निवेदन कर रही है। भाई साहब हम कार्यक्रम बंद कर देंगे, हमारी जा जिद है, 2 ही सरपंच खड़े होंगे, तालियां बजाओ जल्दी। हाँ आ जाओ जल्दी। इतना ही भाग्य, आ जाओ। जो ही तो प्रेम है, जो ही रह जाने और सब कचू कड़ जाने। जब रसिया मोरो मंच पे आओ, मंच पे आओ, हाँ मंच पे आओ, क्या भैया मुखिया मुख सो चाहिए, खान पान को मुखिया मुख से ही है, और जनता चाहे तो मुखिया को ऊपर उठा देती है। ये देखिए जी, क्या बात, तालियां बजा, बहुत बहुत धन्यवाद। अकेले हमें पैसा नहीं चाहिए थे सरपंच साहब, हमें तो बस ने तनियन आयो, तनियन आयो, बगियन आओ, बगियन आओ, बगियन आओ, बगियन आओ। और कलैया मरोरी, ए कलैया मरोरी, कलैया मरोरी, कटीले बंदे खोल के, जो समधी मजा लेगा नसीले बोल बोल के, मजा लेगा नसीले बोल बोल के, मजा लेगा नसीले बोल बोल के। देखो
समझने। हाँ क्या बात है सरपंचन, हमको मना कर रहे हैं सरपंच, उनकी मुश्किल में पता चल जाती है सरपंच कि जब सरपंच अटरियन आयो, हाँ अटरियाँ चढ़ गए जब सीढ़ियाँ। सरपंच अटरियन आए फिर कब हो? और सरपंच ने मेवा मिठाई खिला, रिश्तेदारा कि स्वागत जब कर- रसिया मोरो, जब रसिया मोरो, जब रसिया मोरो महलन आयो, जबरदस्तिया मोरो महलन आओ, महलन आओ री महलन आओ, महलन आओ री महलन आओ, जबरदस्तिया मोरे महलन आयो, जबरदस्तिया मोरे महलन आयो, महलन आयो री महलन आओ, महलन आओ, महलन आओ। वाह। ए जब रसिया मोरी महलन आयो, मोरे महलन आओ। ए अटरिया पे चढ़ गो, अच्छा अटरिया में घुस गो, अटरिया में घुस गो के बरियासी खोल के, ए अटरिया में घुस गो, अटरिया में घुस गो के बरियासी खोल के, जे राजा रस दे गए रसीले बोल बोल के, राजा रस दे गए रसीले बोल बोल लेकिन सुनो सरपंच की क्या गलत बात है, इतने समझना भाण सिंह चिल्लिया नहीं मंजे से इन्हें धार दी तो हो जी समझने अभी पागल तो है। पार्टी शुरू हुई है। तो हम काट के शुरू हो जाए बात पैसों वाली नहीं है, बूंदे भी गिरन लगी। समदनन है तो सबका छूने हो छाप अब तो बूंदे भी ये सारो देन लगी। वाह। आहा। का वालो चाहने तुम्हें? हाँ बताओ का बोलोगे तुम? कह दे हैं? हमारी वाह। हम छोड़ दें अपना दूल्हा, कोई दिक्कत नहीं। हाँ। या सरपंच में वो बड़ी बात है। हाँ, कितना बेदी